देखेंगे ये जो बड़ी वाली हिल्टी मशीन दिख रहा है और इतनी बड़ी है, इसमें प्रॉब्लम है कि ये ऑन नहीं हो रहा है, यानी सप्लाई इसमें जैसे दिया जा रहा है ये चल नहीं रहा है। तो बड़ा से कोई मतलब नहीं है। सबसे पहले इसको इस सेक्शन में खोलेंगे जहाँ से स्विच को ऑन करते हैं। से हम प्रॉब्लम देखेंगे कि इसमें सबसे पहले प्रॉब्लम क्या है। ज़्यादातर तो फॉल्ट फिजिकली फॉल्ट दिख जाता है। जो प्रॉब्लम है सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे एक वायर इसका डायरेक्ट मेल्ट हो रहा है। कोई भी होम अप्लायंस हो रिपेयरिंग का मास्टर बना दूंगा। फॉलो करें जैन साथियों।